أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم اخلصنا بوجهك الكريم، اللهم بارك لنا في أوقاتنا، آمين. هم ابتدائي کے اقسام پڑھ رہے ہیں اور اس میں آج ہمارا آخری سبق ہے، اور ہم نے ابتدائی کے اقسام میں سے آخری قسم کو پڑھنا ہے جو کہ ہے ابتدائی تلاوت درمیان سورت. ابتدائی تلاوت درمیان سورت کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے تلاوت کرنا شروع کی ہے اور سورت کے درمیان سے، یعنی کہ سورت کی پہلی آیت نہیں ہے، سورت کی دوسری، چوتھی، پانچویں، سوویں، کوئی بھی آیت ہو سکتی ہے، وہاں سے آپ نے تلاوت کرنا شروع کیا ہے. چلے ہینڈ ریز کریں، کون بتا سکتا ہے سوال کا جواب؟ پہلے ہینڈ ریز کریں پھر سوال پوچھوں گی. شاباش. چلے رانی، رانی آپ یہ بتائیں کہ ابتدائی تلاوت کی وجہ سے کیا پڑھیں گے؟ السلام علیکم، میں ہم وعلیکم السلام. ابتدائی تلاوت کی وجہ سے استعاذہ پڑھیں گے، شاباش. اور درمیانے صورت کی وجہ سے؟ درمیانی صورت کی وجہ سے بسم اللہ پڑھنا اختیار میں ہے، آپ پڑھیں یا نہ پڑھیں. ٹھیک ہے شاباش، ویری گڈ، بارک اللہ تعالیٰ فی قیامہ. چلے اگلا سوال ہے میرا، عائشہ مصطفیٰ. جی عائشہ آپ یہ بتائیں، اگر آپ استعاذہ پڑھتے ہیں نا، اگر آپ نے جی استعاذہ پڑھ لیا تو پھر ہمارے جی پاس اجزاء کون کون سے، استعاذہ پڑھا ہے بسم اللہ نہیں پڑھے، تو پھر اجزاء کون کون سے بنیں گے جن کا فصل وصل کرنا ہے؟ ہمارے پاس بنیں گے فصلِ کل اور وصل. نہیں نہیں یہ نہیں، فصلِ کل وصلِ کل تو کرنا ہوتا ہے نا، کس چیز کا، کس چیز کا فصلِ کل کرنا ہے، اجزاء کون کون سے بنیں گے؟ ہمارے پاس اجزاء جو بنیں گے نا، وہ بنیں گے تاؤس اور سورت کی آیت جو ہم پڑھ رہے ہیں درمیان سے. استعاذہ اور آیت، ٹھیک ہے، ہاں جی سورت کے درمیان. ویری گڈ، بارک اللہ فیک. چلے نیکسٹ کوشچن ہے میرا، سوری پارٹیسپینٹس، ٹھیک ہے سدرا. ٹھیک ہے سدرا بتائیں، اگر آپ نے استعاذہ پڑھا اور آپ نے استعاذہ کے ساتھ بسم اللہ بھی پڑھ لی برکت کے لیے، ٹھیک ہے، تو پھر اس وقت ہمارے پاس اجزاء کتنے بنیں گے، کتنی چیزیں اکٹھی ہو جائیں گی؟ میم، تین استعاذہ، ٹھیک بسم اللہ ہے اور آیت. ٹھیک ہے، تین چیزیں اکٹھی ہو جائیں گی، استعاذہ، بسم اللہ اور آیت. شاباش، ویری گڈ، بارک اللہ فیک. چلے نیکسٹ کوشچن ہے میرا، ہینڈ ریز کریں نا، بس اتنے لوگ ہیں کلاس میں، تو کافی لوگ ہیں، باقی اور بھی ہینڈ ریز کریں، کوئی بات نہیں، غلط ہوتے گا تو کوئی بات نہیں. چلے فہمیدہ. فہمیدہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر ہم استعاذہ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو بسم اللہ نہیں پڑھتے، ہمارے پاس دو اجزاء بنیں گے، تو ہمارے پاس پھر کیا سمجھ آتی ہے، کتنی چیزیں بنیں گی فصل وصل کے اعتبار سے، فصلیں کل ہو سکے گا؟ فہمیدہ آپ نے مائک کھولے، مائک کھولے، ہاں اب دوبارہ کھولے. چلے شبانہ آپ مائک کھولے. چلے فہمیدہ بتائیں، شاباش، سوال فصل کل کریں ہو آپ. سکے؟ ہاں اگر آپ نے استعاذہ پڑھی ہے نا، بسم اللہ نہیں پڑھی، تو فصل جی کل بن بالکل، سکتا ہے؟ جو اجزاء کتنے ہوں گے ان میں فصل کل ہو سکے گا؟
इस्तियाजा पढ़ेंगे और हाजी हो सकेगा। हाँ शाबाश, वेरी गुड। अच्छा फसले अव्वल वसले सानी हो सकेगा? फसले अव्वल और वसले सानी। फसले अव्वल अगर हमने, ठीक हाँ जी हो है। हाँ सकेगा। ठीक है, इसको फिर आप मेरे साथ ये समझे कि आपने सिर्फ इस्तियाजा पढ़ी है ना, आपके जी पास जी दो ही अज्जा है, आपके पास इस्तियाजा और बिस्मिल्ला दो ही अज्जा है, ठीक है? सॉरी बिस्मिल्ला तो है ही नहीं, बिस्मिल्लाह इस्तियाजा नहीं और आयत, है इस्तियाजा और जी आयत दो ही अज्जा है। जी अब आपको ध्यान से जी सबने बात समझनी है कि फसले अव्वल ठीक है, इस्तियाजा को काट दिया, वसले साने ये तो आयत है, तीसरी चीज तो हमारे पास है ही नहीं, तो फिर आप आयत को जी किसके साथ मिलाएंगे? कुछ और तो नहीं है ना आपके पास? इन समझ आ रही दोनों है? को जी इसलिए जी इससे जब आप इस्तियाजा पढ़ते हैं तो आपके पास दो ही अज्जा इकट्ठे होते हैं, और दो अज्जा के निस्बत से आपके पास दो ही तरीके बनते हैं, या तो आप फसले कुल कर लें या फिर आप वसले कुल कर लें, ठीक है? जो ये होते हैं ना जी फसले वल वसले सानी, वसले वल फसले सानी, वो तब होते हैं जब आपके पास तीन अज्जा हो, ठीक तीन ऑप्शन है? अभी आपके पास तो अज्जा ही दो है, तो ठीक है आप एक चीज का फसल कर लेंगे, तो फिर वसल किसके साथ करेंगे? ठीक है समझ आ गई फहमीदा? चलो जी, बिल्कुल सही आ गई वेरी गुड, समझ। बहुत अच्छी डिस्कशन रही। चले अब मैं ये बात आपको दोबारा से पढ़ाती हूँ। क्या कहते हैं, इब्तिदाए तिलावत दरमियाने सूरत में तावुज़ जरूरी है और बिस्मिल्लाह पढ़ने में इख्तियार है। अगर आप तावुज़ पढ़े तो फसल भी जायज है और वसल भी जायज है। फसल वसल किसका किसका जायज है? तावुज़ का आयत के साथ, ठीक है? तावुज़ का आयत के साथ फसल भी जायज है और तावुज़ का आयत के साथ वसल भी जायज है। तावुज़ का आयत के साथ फसल भी जायज है और वसल भी जायज है, लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या नहीं लिखा, ना फसले बल वसले सा नहीं लिखा, ठीक है? ना फसले बल वसले सा नहीं लिखा है, ना वसले बल फसले सानी लिखे हैं। उसकी रीजन क्या है कि फसले बल वसले सानी तो बनते ही नहीं है, दो अज्जा है तो आप तीन चीजों को कैसे मिला सकते हैं? चले ठीक है शबाना, शबाना आप बताएं, अगर हमने बिस्मिल्ला भी पढ़ लिया, ठीक है, इससे ज्यादा तो पढ़नी पड़नी है ना, तो अगर जी हमने बिस्मिल्ला भी पढ़ ली है तो फिर कितने अज्जा बनेंगे हमारे पास? फिर तीन अज्जा बनेंगे, इस्तियादा, बसमला और सूरत। ठीक है, इस्तियाजा होगा और बिस्मिल्ला होगा और सूरत होगी, ठीक है शाबाश। चलिए बारक अल्लाह तआला फिक, आमीन। नेक्स्ट नादिया कोकब, चले नादिया बताएं, अब आपने बिस्मिल्ला पढ़ी है ना, आपके पास तीन अज्जा बन गए हैं, ठीक है? तीन अज्जा का क्या क्या, तीन अज्जा के अतबार से फसल वसल की कितनी कंडीशन बन सकती हैं? नादिया, नादिया आपके ना हमें आवाज ही नहीं आ रही है। चलिए कहीं और भी हैंड रेस करें ना, इतने लोग हैं, यास्मीन, मुसर्रत, सिदरा, साजिदा, तस्लीम, सतारा, सायरा, सबा, रहीला, जमीला, आयशा, साइमा, सुमेरा, रुकैया, आसिमा, काफी बहुत लोग हैं क्लास में, शाबाश। चले सुमेरा आप बताएं, जी इससे मैम, आजा और पार से फिर हमारे पास फसल वसल की कितनी वजह बन जाएंगी? नंबर एक, नंबर एक फसल बनेंगी, यानी कि सब कुछ जुदा फसल फसल बनेगा, और फसल क्या बनेगा? सबका, फसल इस्तियादा का भी जुदा। फसल, बिस्मिल्लाह का भी फसल, आयत का, इसको हम क्या बोलते हैं, फसले कुल, एक फूल शक्ल बन जाएगी फसले कुल। चले शाबाश, दूसरी शक्ल कोई और, सिदरा आप बताएं।
दूसरी शक्ल कौन सी बनेगी? मैम फसले फसले कुल वसले सानी, यानी कि तीन चीजें है ना, तीनों चीजें हम फसले कुल यानी तीनों को काट के भी पढ़ सकते हैं, और नहीं एक तीनों को फसले नहीं, कुल तो एक। ठीक है, पहली दूसरी दो, कौन सी बनेगी? पहली दो को इस्तादा और बिस्मिल्लाह को अलग अलग सांस में, और आयत को नहीं, वो शाबाश। सबसे पहले ज्यादा को सांस में, ठीक है। जी अब जी कितनी हाँ चीजें रहेंगी? दो। इनको क्या करूंगी? दोनों को मिला के एक सांस में ये मैंने प्लस कर दिया, ठीक है। तो क्या जी। बनेगी? इस ज्यादा को काटे, बिस्मिल्लाह सूरत की पहली आयत को मिला ले। इसको क्या बोलेंगे? बोल के बताएं। सही फसले कुल वसले सानी, फसले कुल फसले कुल यानी लेंगे, फसले जी अव्वल। आपने पहले हिस्से को काटा है ना? जी हाँ, फसले इसको ओवर अव्वल, और ये दूसरे हिस्से को आपने मिला दिया है। जी, हाँ, ये वसले फसले सानी अव्वल वसले। शाबाश। चले, अब कोई और स्टूडेंट? पढ़ा जी। दो शक्लें होगी ना, पढ़ा। अब तीसरी शक्ल आप बताएं, तीसरी शक्ल कौन सी बनेगी? अव्वल इसी शक्ल ये बनेगी। अब हम इसको रेस कर देते हैं, जरा निशान जो हमने लगाया हुआ है। अब आप क्या कर सकते हैं कि इस्तियाज़ा और बिस्मिल्लाह दोनों को एक सांस में पढ़े और सूरत को अलग सांस में पढ़े। सूरत की जो दरमियानी आयत है, इसको क्या बोलेंगे? वसले फसल अव्वल, ठीक है। पहले हिस्से को मिला रहे हैं ना, इसलिए हम पहले हिस्से को मिला रहे हैं, इसलिए वसले अव्वल, और फिर दूसरे हिस्से को अगले हिस्से काट रहे हैं, तो फसले सानी। वसले अव्वल फसले सानी, ये तीसरी शक्ल बन जाएगी। चलो जी, नेक्स्ट बताएं मुझे। सुमेरा परवेल। जी मैम। चौथी शक्ल कौन सी बनेगी? मैम सबको मिला देना वसले कुल। वसले को। शाबाश। सबको मिला के एक ही सांस में पढ़ना है सबको। अच्छा, अब हमें ये तो समझ आ गई है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोगों को ये समझ आ गया कि फसल वसल के अतबार से कैसे वजह बनती है। अब हमने इस्तेआज़ा पढ़ा, सिर्फ इस्तेआज़ा पढ़ा, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी। तो फसले कुल या वसले कुल दो शक्लें बनेंगी। अगर बिस्मिल्लाह भी पढ़ ली तो तीन अज्जा हो जाएंगे, तो चार वजह हो जाएंगे। फसले कुल, फसले अव्वल वसले सानी, वसले अव्वल फसले सानी, और वसले कुल। अब हमने ये देखना है, ये तो वजह बनेंगे ना, अब जायज कौन कौन सी होगी? ठीक है, ये तो वो वजह जो बनती है ना, अकल कहती है कि ये वजह बनेंगी। अब हमने ये देखना है कि कौन सी वजह है जो जायज है और कौन सी वजह है जो जायज नहीं है। और आपको जायज वजहों का यहाँ पर तायुन करने के लिए एक छोटा सा पॉइंट याद रखना है, जो हमने कल भी सबक के लास्ट पर डिस्कस किया था, कि अरअजीम जो है, जो इस्तियाज़ा है, उसकी जो इंतहा है वो लफ्ज अरअजीम पर होती है, जो कि अच्छा लफ्ज नहीं है। ठीक है, अगर आपने इस्तियाज़ा का आयत के साथ वसल करना है, तो आपने याद रखना है कि आयत की इब्तिदा में अल्लाह ताला का नाम नहीं होना चाहिए। देखिए, शैतान मर्दूद के नाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम के साथ तो नहीं मिलाया जा सकता है ना। इसी तरह अल्लाह ताला का नाम नहीं होना चाहिए, मोमिनीन का नाम नहीं होना चाहिए, मोमिनीन की सिफात का तज़किरा नहीं होना चाहिए। इसी तरह जो है जन्नत का तज़किरा, अल्लाह ताला की कोई रहमत, कोई बशारत, कोई भी अच्छा जो है ना, वो मायने नहीं होना चाहिए, क्योंकि अरअजीम जो है उसको आयात रहमत के साथ नहीं मिलाया जा सकता।
दूसरी बात, जो बिस्मिल्लाह है उसकी इब्तिदा होती है, इंतहा होती है लफ्ज अर्रहीम पर। अगर आपने बिस्मिल्लाह को आयत के साथ मिलाना हो तो आपने याद रखना है कि आयत की इब्तिदा में शैतान का नाम नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह फिरौन, हमान, कारून, कोई भी ऐसा मर्दूद इंसान जिस पर अल्लाह की रहमत का तذکرہ नहीं आता कुरान में, उनका जिक्र नहीं होना चाहिए, जहन्नम का जिक्र नहीं होना चाहिए, किसी अजाब का जिक्र नहीं होना चाहिए, किसी वाइद, किसी सजा का, ठीक है। रफ और रहीम को आप आगे नहीं मिला सकते कोई भी आयत अजाब या इस तरह के मफहूम वाली आयत के साथ। अब क्या कहते हैं, तावुज़ पढ़ते हैं तो दो शक्लें बनती है। पहली फसल तो आराम से जायज होगा, ठीक है। जो वसल है वो शर्त के साथ जायज है, और वो शर्त क्या है कि आयत के शुरू में अल्लाह ताला और महबूबीन अंबिया मोमिनीन जन्नत वगैरह का नाम ना हो। इसी तरह जो बिस्मिल्लाह है उसको पढ़ने में चार शक्लें बनती है, तो जो दो शक्लें है ना, फसले कुल और वसले अव्वल फसले सानी, ये तो जायज है, ठीक है। फसल वाली वजह जायज है, फसल वाली दोनों वजह जिसमें बिस्मिल्लाह का आयत के साथ फसल हो जाता है, ठीक है। फसले कुल में फसल होता है वो भी जायज है, और वसले अव्वल फसले सानी में भी बिस्मिल्लाह का आयत के साथ फसल हो जाता है वो भी जायज है। तो जो फसल वाली वजह है ना जिसमें बिस्मिल्लाह का आयत के साथ फसल हो जाता है वो दोनों जायज है। अब दो शक्ल है जिसमें बिस्मिल्लाह का आयत के साथ वसल हो जाता है, दो शक्लें हैं जिसमें बिस्मिल्लाह का आयत के साथ वसल हो जाता है। एक तो वो वसले कुल वाली है और एक वो वसले सानी वाली है। तो ये दोनों शक्लें भी जायज होंगी लेकिन शर्त के साथ। शर्त ये है कि आयत के शुरू में मलऊनीन, शैतान और फिरौन वगैरह का नाम नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ तक किसी को समझ नहीं आया तो वो हैंड रेस कर दे। अच्छा, अब वही बात है जो हमने पढ़ ली है, अब हम इसको क्विकली गो थ्रू करेंगे। कहते हैं अगर बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए तो दो सूरतें बनती हैं, नंबर एक फसल और नंबर दो वसल। फसल क्या होते हैं आपको मालूम है, और वसल क्या होता है वो भी मालूम है। इसका हुक्म पढ़ लेते हैं। फसल जो है वो मुतलकन जायज है, और जो वसल है वो शर्त के साथ जायज है, और शर्त क्या है वो भी हम पहले से डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अब इसकी मिसाल देख लेते हैं। जैसे देखिए, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अब आपने तिलावत शुरू करनी है, अल्लाहु नूरु समावाति वल अर्ध। तो अर्रजीम को अल्लाह ताला के नाम के साथ नहीं मिला सकते, इस आयत का वसल जायज नहीं होगा, ठीक है। वैसे तो वसल जायज है लेकिन इस आयत के साथ इस्तियाज़ा का वसल जायज नहीं होगा। इसी तरह आप ये देखें, आप अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, तो इस आयत का भी वसल नहीं जायज होगा, ठीक है। अल्लाह ताला का सिफाती नाम आ गया। इसी तरह आगे देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आ गया, तो ऐसी आयत का भी वसल जायज नहीं होगा। फिर मोमिनीन का जिक्र आ गया तो ये भी नहीं आएगा। फिर उसके बाद जन्नत, ऐसी आयत का वसल भी जायज नहीं होगा। फिर अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तारीफ है, पहचान की आयत है, इसका भी अर्रजीम वाली आयत के साथ वसल जायज नहीं होगा। अच्छा, अब कोई अगर बिस्मिल्लाह पढ़ लेता है तो फिर चार सूरतें बनती हैं, फसले कुल, फसले अव्वल वसले सानी, वसले अव्वल फसले सानी, वसले कुल, ठीक है। उन्होंने कैसे लिखा है किताब में, एक्चुअली उन्होंने फसल वाली वजह इकट्ठी कर ली है और तो फिर वसल वाली बयान करते हैं। कहते हैं फसले कुल और वसले अव्वल फसले सानी ये दोनों जो है ना मुतलकन जायज है, मतलब कहते हैं विदाउट एनी एक्सेप्शन ये जायज ही जायज है। और जो अगले दो शक्ति हैं ये दोनों जायज है लेकिन शर्त के साथ जायज है। अच्छा, और शर्त ये है कि मलऊनीन वगैरह का नाम नहीं होना चाहिए,
ठीक है, और ना ही ऐसी कोई जमीर होनी चाहिए जो मलरूनीन की तरफ लौटती हो। ठीक है, अब इसकी मिसालें हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसके बाद ये शैतान का जिक्र आ गया अश्शैतान, इसी तरह जहन्नम वाली आयत आ गई, ये देखें फिरआउन और समूद और वो लोग जिन्होंने अल्लाह तआला की नाफरमानी की, जमीन में सरकशी की। चले तो इस तरह की आयात जो है इनका वसल जायज नहीं। इसके बाद आप एक्सरसाइज पे आए, कोशिश करें अपने हाथ से पूरी एक्सरसाइज को हल करें, खास तौर पे वो लोग जो पहली बार इस किताब को पढ़े। कहते हैं ताऊद बिस्मिल्लाह के तबार से खुदा की इकसाम बयान करें, ठीक है ये आपको मालूम है। तब उसका पढ़ना कहाँ जरूरी है, बिस्मिल्लाह का पढ़ना कहाँ जरूरी है, बिस्मिल्लाह का इख्तियार किन सूरतों में है, फसल वसल के इकसाम और तारीफात लिखें, इब्तदाई तिलावत इब्तदाई सूरत में फसल वसल के तबार से हुक्म बयान करें, इब्तदाई तिलावत दरमियानी सूरत सिर्फ तआवुज़ में फसल वसल के तबार से हुक्म बयान करें, इब्तदाई तिलावत दरमियानी सूरत तआवुज़ और बिस्मिल्लाह की सूरत में फसल वसल के तबार से हुक्म बयान करें, इब्तदाई सूरत दरमियानी तिलावत में फसल वसल के तबार से हुक्म बयान करें, इब्तदाई तिलावत इब्तदाई सूरह बरा में बिस्मिल्लाह का हुक्म बयान करें, इब्तदाई सूरह तौबा दरमियाने तिलावत में फसल वसल के तबार से हुक्म बयान करें। अब इसमें कुछ ऐसे सवाल भी हैं जो शायद आप डायरेक्ट ना हल कर सकें, कोई एक आध ऐसी बात है जो मुझे तो नजर आ रही है हमने अपने असबाक में डिस्कस नहीं की है, लेकिन उसका जवाब आपको तब भी मिलेगा जब आप खुद सवाल करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, अब आपने जाके इसको पढ़ना है और फिर जो आपने लगे ये तो हमने डिस्कस ही नहीं किया पॉइंट, वो आप जाके मुझसे कल पूछना है इंशाल्लाह। सुभानक अल्लाह व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।